मुलाजमीन का कहना है कि इनका महकमे का खात्मा महज फंड बचाने के लिए किया जा रहा है। नाज़रीन, उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। मजीद वीडियोस के लिए आप हमारे YouTube चैनल कूमजा को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे घंटी के बटन को दबा दीजिए, जबकि हमारी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए।